कहना है, प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्हें करना था, वो कर रहे हैं, क्या कुछ संबोधित कर रहे हैं जनता को, जरा आपको सुनवाते हैं। इसकी पूरी जांच की हमारे ड्रग कंट्रोलर ने और RMSCL जो दवाई खरीदती है, ये दोनों ने मिलकर इसकी 2 जांचें करी। इसके अंदर कोई ऐसी पदार्थ नहीं पाई गई जो जानलेवा हो सकती है। ये दोनों हुई थी। इसके अलावा जब भी कोई दवाई की मैन्युफैक्चरिंग होती है, तो जब मैन्युफैक्चरिंग होती है वो दवाई की, सबसे पहले तो उनको वहां से मैन्युफैक्चरिंग कंपनी खुद टेस्ट करती है। उसके बाद जब हमारे स्टोर में आती है, तो हम उसकी दोबारा जांच करते हैं। दवाइयों की जो जांच 4 बारी हो चुकी है। एक बारी मैन्युफैक्चरिंग स्टेज पे, दूसरी बारी जब हमने जो टेस्ट करी है, और इसके अलावा जब ये हादसा होने के बाद जो 2 बारी जो हमारे लैब ने किया है, तो ये कल हमें मालूम पड़ गया था कि ये दवाइयों की वजह से डेथ नहीं हुई। पहली जो हमने हमारे पास जो हमें पाया गया। इसके अलावा जो है कि कोई डेथ नहीं हुई है जिसमें चाहे PHC लेवल हो, चाहे CHC लेवल हो, या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हो, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, जहां हमारे डॉक्टर्स ने दवाई को प्रिस्क्राइब किया हुआ हो बच्चों के लिए, वो भी उसके अंदर कोई भी हमारी डेथ नहीं हुई है। मतलब हमारे जो अ, ब, अ, ब, 2 ऐसे केसेस थे जिसके अंदर डॉक्टर और कंपाउंडर ने उसने फार्मासिस्ट ने प्रिस्क्राइब कर दी थी, सेवन हुआ था, लेकिन डेथ नहीं थी। वो बच्चे जो है आज भी जीवित। मोटा मोटी से जो मैं एज सरकार के तरफ से ये कहना चाहता हूँ कि सरकार की इसके अंदर कोई भी ना तो लापरवाही हुई है, ना इसके अंदर कोई दवाई के अंदर कोई आपका एडल्ट्रेशन या कोई ऐसा हुआ है। अब कोई माता पिता, आप हम सब एडल्ट यहाँ बैठे हुए हैं, हमें कोई खांसी की दवाई प्रिस्क्राइब करी जाती है और उसके अंदर कई पदार्थ होते हैं, कोडीन वगैरह होते हैं, और हम वही दवाई 2 साल के बच्चे को जिसको खांसी को अगर हम जाके दे देते हैं, उसका तो ऑब्वियसली हानिकारक इफेक्ट होगा, क्योंकि वो 2 साल का बच्चा जो है वो उसको ले नहीं पाएगा। हमने अभी नई पॉलिसी निकाली है कि जितनी भी दवाइयां हैं उसके ऊपर जो गर्भवती लेडीज है, छोटे बच्चों के लिए है, हमने उसके अंदर एक बहुत ही स्पेशल हमने इसके अंदर प्रिकॉशन हमने। अब आप पूछिए। हाँ, तो यही दवाई दी जाती है आपकी सरकारी दुकान में? हमारे पास जो स्टॉक में जो दवाई है, और जो दवाई हमने उसको अप्रूव किया हुआ, उसकी टेस्टिंग हुई है, तो RMSCL जो है वही परचेज करता है इसको, ठीक है ना, टेंडर करके करता है। तो हमारे स्टॉक में जो दवाई है जो सेफ है वो तो देंगे। आपने अब क्वेश्चन है आखिर कैसे, उसके लिए क्या करें? मौतें जो हुई 2 तो हुई थी कोमॉर्बिड, एक के एंसेफेलाइटिस था एक बच्चे के, और दूसरे की क्या बीमारी थी, ये उनके माँ बाप भी जानते हैं, उनका मेडिकल रिकॉर्ड भी जाहिर करता है। वो डेथ हुई उनकी, वो कोमॉर्बिड थे इस दवाई के कारण या ओवरडोसेज से नहीं। आज भी सेंट्रल गवर्नमेंट और दवाई के फार्मूला में बहुत काम आता है, उसको बैन किया कुछ दिन पहले राजस्थान और मध्य प्रदेश के। हमने हमने जैसे ही ये डेथ हुई, हमने इस दवाई को विड्रॉ कर लिया, उसी मोमेंट कर लिया हमने। हम वेट नहीं किए हमने। जैसे ही ये डेथ होनी शुरू हुई, एक दो, जब तक हमारे पास जांच की रिपोर्ट भी नहीं आई थी, तो हमने इनको विड्रॉ कर लिया था। राजा राम, देखिए राजा राम का इस केस से कोई लिंक नहीं है, क्योंकि राजा राम का जो इशू है वो एक अलग इशू है। इट इज नथिंग टू लिंक, इससे कोई लेना देना नहीं है, इससे कोई आप उसको और इसको मत करो। मैं ये जानना चाह रहा हूँ, आप कह रहे हो आपने दवाई बैन कर दी तुरंत, हाँ, अब क्लियर कर लिया वापस चालू कर दिया आपने। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ गवर्नमेंट ने कुछ देर पहले उस फॉर्मूला को बैन किया है। किस गवर्नमेंट ने? सेंट्रल गवर्नमेंट का इशू आज ही हुआ है उसका। हाँ, अगर उन्होंने आज बैन किया तो उसको हम आगे देखेंगे, उसको और जांच करेंगे। अभी हमारी सेकंड कमेटी, एक कमेटी ने तो ये सब कर लिया है, हम एज अ प्रिकॉशन एक सेकंड कमेटी कर रहे हैं, और हमारी तरफ से यदि आप लोगों को कोई शक है, कोई कंप्लेंट है, हम एक्शन लेंगे इस पे। हम क्लोज नहीं, हम नहीं कह रहे कि दवाई ओके है और हम ये सप्लाई चलेगी। कोई इशू है, कोई दोबारा चेक कराना है, दोबारा कराना है, किससे कराना है वो भी कराने को तैयार है। और ये जो कंपनी, मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं
हम कोई कंपनी के पक्ष में हम कुछ नहीं है। इसकी जो ये जो है ये दवाई है, खीफसर की यहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हम आपको दिखा रहे हैं और सरकार की तरफ से जो लिस्ट आया है उससे ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है। बड़ी बड़ी बात कह रहे हैं वो स्वास्थ्य मंत्री गजेंद्र सिंह खीफसर की प्रेस कॉन्फ्रेंस और स्वास्थ्य मंत्री की यहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है। तो हमने रोक दी दवाई। बोला मैन्युफैक्चर हम उस हमारा डिपार्टमेंट कुछ ऐसे इश्यूज हुए थे तो मतलब दायरे में सही नहीं बेसिकली जो प्रॉब्लम आई है तो उस पे जो जेनेरिक और पॉपुलर जो आई है तो जेनेरिक के जो मेन बेनिफिट की बात है जिसमें जो सारी चीजें दर रहे हैं उसको लेकर जो एक्शन है उस पे क्या काम किया जा रहा है? मेन प्रॉब्लम तो आ रही है, प्रॉब्लम वगैरह आप हम तो आपको बोल रहे हैं ये मैंने साहब को जवाब पहले भी दिया, जितने भी दवाइयों का सबका चेकअप हो रहा है। हमारे जो ड्रग कंट्रोलर है वो जाके सबको चेक कर रहे हैं। सर आपके पास दवा नकली है या नहीं है, उसकी फाइल आपके पास अनुमोदन के लिए कब आई? कोई भी दवा नकली है या नहीं है, हाँ, उसकी फाइल आपके पास कब आई थी अनुमोदन करने के लिए? हमारे पास कोई कंप्लेंट आता है जो आता है जब भी हमारे पास फाइल मेरे पास आती है कंप्लेंट को बैन करना है उसके ऊपर आती है, सैंपलिंग होती है तो ड्रग कंट्रोलर खुद ही उसको कर देते हैं। लोगों ने सब हो गया है। हम यही तो बार बार आपसे कह रहे हैं लोगों को दी जाए। नहीं मेरी बात सुनो, शक्ति इसमें पूरी है। हम जब आपको बता रहे हैं कि हमने उन दवाइयों का हमने सैंपलिंग कर लिया है, 4 स्टेजेस से वो गई है, आपको बता दिया कि डेथ्स के कारण हमने बता दिया। आप आज जो चर्चा हो रही है कि ये जो डेथ्स क्यों हुई, क्या मिसयूज हुआ दवाई का, हम इन इशू पे हम कर रहे हैं, तो मैंने तो आपको सब बता दिया। मैंने आप देखिए, मैं आपको बोला मैन्युफैक्चरिंग स्टेज जो थी, जब हमारे पास दवाई आती है हम उसको चेक करते हैं। दवाई जांच करें, राजस्थान में जांच कर ली, फाइनल जांच का कैलकाटा कराएंगे आप जांच उसकी तो आपकी सबसे ले गए इंडिया की, वहां से भी क्लियरेंस लेंगे। आपको आशंका है तो हम नहीं करेंगे। दवाई पे तो रोक लगी हुई है ना, वो दवाई पे तो रोक लगाई, रोक है अभी हम नहीं दे रहे वो दवाई। सांसद हनुमान बेनीवाल ये कह रहे हैं कि पूरे मामले की सांसद हनुमान बेनीवाल ये कह रहे हैं कि इस पूरे प्रकरण की एसओजी के द्वारा जांच कराई। तो हर प्रकरण की एसओजी बोलते सर, इस पर रोक कब लगी है? आज लगी है, कल लगी है, परसों लगी है? 28 को लगी। कल जोधपुर में ये दवाई सरकारी अस्पतालों में लिखी गई है और दी गई है। जांच कर लेंगे कौन से सरकारी मैं आपको भेज दूंगा पर्सनली, आप भेजिए, पर्ची भेजूंगा बकायदा। आप भेजिए, आज ही जांच करेंगे, आज ही करेंगे। आप अपनी रिपोर्ट बताइए, आप लिख के दीजिए, आज ही मैं जांच करूंगा। नहीं शिकायत कर दी, हमने नोट कर लिया, आज जांच करेंगे। कौन से सरकारी अस्पताल में? आपको पर्ची भेज दूंगा, आप पर्ची
सर कहीं ना कहीं लगता है मेडिकल विभाग में मरीज की आंखें निकाल दी जाती है अस्पतालों में, ऐसे में अस्पताल